खांसी का संबंध फेफड़ों तथा शरीर के उन अंगों से होता है जो सांस लेने में फेफड़ों की सहायता प्रदान करते हैं। खांसी का रोग किसी भी मौसम में हो सकता है, लेकिन यह विशेष रूप से सर्दी के मौसम में होता है। एलोपैथिक चिकित्सा विशेषज्ञों के अनुसार खांसी की उत्पत्ति विशेष प्रकार के जीवाणुओं से होती है। यदि खांसी की चिकित्सा कराने में देर हो जाए तो खांसी क्षय रोग में बदल जाती है। खांसी होने के अनेक कारण हैं। खांसी वात, पित्त और कफ बिगड़ने के कारण होती है। श्वास नली की सूजन, जल्दी जल्दी खाने के कारण खाने पीने की वस्तुएं अन्न नली में जाने की बजाय श्वास नली में चले जाना, रुक्ष पदार्थों का अधिक सेवन करना, मलमूत्र या छींक आदि के वेगों को रोकना, खट्टे, विषैले, तीव्र वस्तुओं का अधिक सेवन करना, अधिक परिश्रम, अधिक मैथुन, ऋतु परिवर्तन, दूषित हवा, तेज वस्तुओं को सूंघना, फेफड़ों पर गर्मी और सर्दी का प्रभाव आदि खांसी के मुख्य कारण हैं। लगभग 5 काली मिर्च और चौथाई ग्राम सोंठ को पीसकर 1 चम्मच शहद में मिलाकर सुबह शाम चाटने से कफ वाली खांसी ठीक हो जाती है। हल्दी के 2 ग्राम चूर्ण में थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर खाने और ऊपर से थोड़ा सा पानी पीने से खांसी का रोग दूर हो जाता है। चुटकी भर लौंग को पीसकर शहद के साथ दिन में 3 से 4 बार चाटने से खांसी में आराम मिलता है। हरी तिकी, जिसे हरड़ भी कहा जाता है, इसके चूर्ण को सुबह शाम काले नमक के साथ खाने से कफ खत्म होता है और खांसी में आराम मिलता है। सूखी खांसी में सौंफ मुंह में रखकर चबाने से खांसी दूर हो जाती है। छोटी कटेरी के फूलों को 2 ग्राम केसर के साथ पीसकर शहद मिलाकर सेवन करने से खांसी में काफी आराम मिलता है। यदि किसी व्यक्ति में बिना सुधार के 3 सप्ताह तक खांसी लगातार जारी है तो इस हालत में आप डॉक्टर से सलाह जरूर लें। अधिकतर मामलों में खांसी कोई गंभीर समस्या नहीं है। हालांकि कुछ दुर्लभ मामलों में लंबे समय से चल रही खांसी फेफड़ों का कैंसर या हृदय गति का रुकना जैसे बीमारियों के लक्षण हो सकते हैं।